जिलाधिकारी रुद्रप्रयाग द्वारा अवगत कराया गया कि नगरासू में स्थित गुरुद्वारे में अरदास, लंगर और यात्राओं को आवाज आई सुचारू रूप से जारी है। सोशल मीडिया पर फैल रही भ्रामक सूचनाओं और अफवाहों पर ध्यान न दें। गुरुद्वारे में किसी भी प्रकार के कब्जा या हिंसा या बंधक होने की सभी बातें असत्य, अपुष्ट है। गुरुद्वारे में सभी व्यवस्थाएं प्रबंधन समिति द्वारा सुचारू रूप से संचालित की जा रही हैं। जिलाधिकारी विशाल मिश्रा ने बताया कि किसी प्रकार की यहां पर कोई व्यवस्था नहीं है और अफवाह फैलाने वाले पर सख्त कानूनी कार्यवाही अमल में लाई जाएगी और सोशल मीडिया में गलत खबर प्रसारण करने वाले पर जांच कर कार्यवाही की जाएगी। इसलिए किसी भी प्रकार की गलत खबर ना फैलाएं और अफवाहों पर ध्यान ना दें। नगरासू में जो घटनाक्रम हुआ है उसके संदर्भ में मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर स्थित गुरुद्वारे के अंदर ही आपसी विवाद हुआ था और इसमें इस विवाद को मॉनिटर करने के लिए, शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस और प्रशासन वहाँ पर मुस्तैदी से उपस्थित है। किसी प्रकार का कोई व्यवधान नहीं है, सभी कुछ शांतिपूर्वक चल रहा है और किसी को किसी प्रकार की अफवाह पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है और शांतिपूर्वक यात्रा भी चल रही है। गुरुद्वारे के अंदर भी शांतिपूर्वक सभी जो अरदास है, लंगर है, आवाजाही है, वो सब कुछ चल रही है।